पूरा घर साफ करना है आज, एक भी सामान नहीं बचना चाहिए घर में। रुको जरा, सब्र करो। हेलो, मेरी टुल्ली से बात हो रही है? नहीं टुल्ली अभी काम कर रहा है। ठीक है, उसको बता देना उसने जो पुलिस में फार्म डाला तो उसकी नौकरी लग गई है। टुल्ली तेरी पुलिस में नौकरी लग गई? सच में? अबे तो जा कहाँ रहा है? हाथ ऊपर करो, भोसड़ी के चोरी कर दियो। हाँ भाई, कैसी लगी?